Assalamu alaikum everyone. My name is Hayyan Uzair and I'm an international badminton player. I serve Pakistan Lodda. अच्छा जी, तो हुआ यूँ था कि लास्ट ईयर आई हैड एन एक्सीडेंट, रोड एक्सीडेंट में मेरा जो सर्वाइकल स्पाइन है उसमें हेयर फ्रैक्चर आ गया था. सो इट टुक मी 4 months टू रिकवर एंड वो 4 साल भी हो सकते थे, बट मैंने रिकवर कर लिया जस्ट बिकॉज ऑफ दिस पर्सन सुलेमान फिरोज़ एंड पेन रिहैब की वजह से. सो इफ़ एनी वन हैव एनी इंजरी या कोई भी मसला है, सो इट्स अ मस्ट डू थिंग फॉर यू. यू हैव टू ट्राई.